अगर नहीं हो तो कमी रहने दो, डलेगा तो है। बड़ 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 कर रहा था वो चल रहा हो। हाँ रुक गया कुछ पूरा। अंदर से क्रैक हो जाता है क्या ये? हाँ? अंदर से क्रैक होता है क्या ये? गिरेज नहीं सूख गया ना, वो गिरेज सूख गया उसका। ये वाला सिस्टम होगा इसके आगे का। इसके अंदर भी कुछ है। ये छोटी पटरी अगर थोड़ी खींच के देनी तो यार चिमटा जाएगा। बड़ा लो बड़ा। ये देखो अपनी गाड़ी सारे पार्ट्स अलग अलग हो चुके हैं इसके। यार चिमटा जाता है। क्या चीज़? ऑयल और कौन से ले आवा नहीं? हाँ ले आओ। ऑयल कौन सा लूँ? अरे चलो वहीं पर। कौन सा दे दे? मैं आपको इस बात पर भरोसा देता हूँ हमेशा। सर एक छल्ला लीजिए आप। हाँ। ये हमारी कीचेन है, ठीक है, नंबर है, अभी कभी जरूरत पड़े। अस्सलाम वालेकुम। आएगा एक्सप्रो में मुझे फोटो डालो ना यार, क्योंकि 2 तरह की एक्सप्रो आ रही है। कौन नाम कर रहे हैं? 2 तरह की एक्सप्रो है, इसलिए फोटो डालो मुझे। मुझे तो वो दूसरे वाले दिखाई थे। जो दूसरे वाला है ठीक है, मुझे डालो आप। जो टेस्ट का दिखाएगा ना, ये कितने का रेट? ये 410 रुपये का ओरिजिनल है। क्या 410 रुपये? और ये? हाँ ये तो ओरिजिनल है। नहीं तो आपने डिब्बे में दिया था मुझे तो। वो जोड़ी से का बताया है 338 रुपये का है वो वाला। वो बता देना ना कितने का था वो? 338 रुपये का। 338। हाँ। और ये वाला? ये ओरिजिनल 410 रुपये का। ये ओरिजिनल डिब्बा वाला देते। वो दूँ? वही दे। चिमटा निकाल दे। क्या अंतर है उसमें इसमें क्या अंतर है? नहीं ये भी बढ़िया है। ये शोरूम है ओरिजिनल बस, और वो जोड़ी से कंपनी का है। तो चार्ज तो वही रहेगा इसका? चार्ज तो वही रहेगा, क्योंकि वो तो मजदूरी है, वो तो उस जगह ही रहेगी, बस हमने पार्ट्स की क्वालिटी का अंतर आएगा। ये भी बढ़िया।
क्या पता हो, ये तो तुम ही जानो यार। ये ओरिजिनल है, ये ओरिजिनल। और ऑयल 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 कौन सा लेना वो बता। ऑयल मोबिल है, ये कितने का है? 415 है 415। हेलो केस्टोल है 410 410 केस्टोल। और पुराना डाला होता है यार। हीरो का 300 रुपये का, सर होगा 274 रुपये का। नहीं ये नहीं, ये कितने का? 415 415 का। ये ठीक है फिर। कैश मोबिल का है ना ये? हाँ ठीक है। ठीक है, दो चीज़ है। यार ये दिखाते कुछ और है, देते कुछ और है, हैं? इसमें कंपनी है। कंपनी का है। ये कंपनी का है। अच्छा, वो लोकल का। हीरो का है ये? ये ओरिजिनल है। अच्छा अच्छा, ये हीरो का है। हीरो दोनों ऊपर नीचे के ये? आराम से लगी। मैं खोलूं? है ग्लव्स पे ना करो, ग्लव्स ये क्या चीज़ है ये? चीची से है? चीची से नहीं ये घिसा हुआ है ये। इधर ये वायर होता है ना इधर। अच्छा, तो हटते ही सही हो तो भाई ये ढीला होने के कारण हो गया, ये यूँ इधर उधर है। अरे जैसे ये वायरिंग है, हाँ यहाँ से ये आ रहा है सब में। हाँ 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 हाँ, ये आ रहा है ना, ये वायर आ रहा तो यहाँ हटते हैं ना। गजब है। देखो इसको हुआ, इसको कुछ नहीं हुआ, ये थोड़ा सा घिसा जाता है ना यहाँ से, ये हैंडल मुड़ता है तो वायरिंग नहीं तो टूटती है यार। हाँ अच्छा है, सर्विस करवा रहे हो यार, यहीं से ले लीजिए टायर भी। सर्विस करा रहे हो यार, यो ढील होगी तो यो
ये यहाँ से कट रुपया हाँ 410 रुपये को डले दोनों लिए यार 300 रुपये डले। यू हीरो को है वे ये कहाँ की है मेरी? ये तो हीरो की है। अरे नहीं नहीं, वो नहीं, वो जो अंदर को सेट रहे नहीं वो अंदर सेट आवे उनको 250 को भी आवे, 200 को भी आवे, 300 को भी आ, 350 को भी बतायो।